अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। आज की वीडियो में हम विज़िट करेंगे मुसफ़ा इंडस्ट्रियल एरिया का। तकरीबन एक हफ़्ते पहले मैंने अपनी गाड़ी ली है। आज उसकी थोड़ी सर्विस कराएंगे और साथ में आपको मुसफ़ा का विज़िट भी कराएंगे। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली तमाम नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप सबको अपनी मोबाइल स्क्रीन पर मिलता रहे।
अरे ये कार्निश वाला है कि बीच